यह वीडियो कहाँ का है इस बात की तो पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन तुम लोगों को यह बात तो जरूर पता होगा कि कुत्ते रात के अंधेरे में ऐसी चीज को देखकर भौंकते हैं जिसे एक नॉर्मल इंसानों की आंखें बिल्कुल भी नहीं देख पाती है। और इस वीडियो में ऐसा ही कुछ देखने को मिला जहाँ कुछ कुत्ते एक बंद दुकान की तरफ देखकर लगातार जोर जोर से भौंक रहे थे। ऐसा लग रहा था कि मानो उन्हें कुछ वहाँ पर दिखाई दे रहा हो। अब एक बार तुम लोग उस वीडियो को देखो और नीचे कमेंट में जरूर बताना कि तुम्हें क्या चीज दिखाई दिया।